Assalamu alaikum everyone. Here I am with you once again with a new lecture of English for that class. The chapter that we started yesterday is the champion. Okay, it is unit number 2, chapter number 2, and it is on page number 12. Turn your page number 12 on your books. You must have your books. This is what I have been telling you for a long time. So you must have your books, and you know the pattern. And pardon me for like not writing it properly because I had a very limited space on the board, but listen to me and I'm going to read it. You have to listen to me, and as usual you have to write the difficult, underline the difficult words, and then I will be telling you the meanings. Okay, so we left it on page number 11. Okay, this is not page number 12, this is page number 11. Okay, this is page number 11. Okay, so this is page number 11, and this is the first paragraph. So we were, Gulshair here was always following this. Is Ali, Ahmed Ali was shiri, dark, short and husky. We completed or we finished this much of this text yesterday, and now we are going to move on from here. This is line number 6 or 7. Gulshair's hair was always falling over his eyes, while Ahmed Ali wore his black hair in a natural afro style. Each youngster had a dream of someday becoming a lightweight boxing champion of the world. To achieve this cherished dream, they would strive hard day and night. Early morning sunrise would find them running along the river Lehari, and would attend the boxing club daily without any break. They had a collection of pictures of famous boxers like Joe Louis, Evander Holyfield, Rocky Marciano, Joe Frazier, Muhammad Ali, and Mike Tyson. Cut out from old newspapers and magazines. If asked a question about any given fighter, they would immediately zip out from their memory ranks, divisions, weights, records of fights, knockouts, technical knockouts, and draws or losses. This is how we pronounce the words, and you might have underlined the difficult words. Now let's check the meanings and which part of the speech do they belong to. War is the third form of wear. Wear, no, this is the second form, okay? Wear, war, war. Okay, wear, war, and war. And afro style is a noun, like, you know, you might have seen African people, you know, having big hair. Like, you know, aisa lagta hai jaise ki banda jo hai wo baalon ke saath latka hua ho, to us tarah ke bade bade baalon ko afro style bolte hain, theek hai? So having, you know, curly hair, big African hair. So cherished, cherished means adored. Adore, love, liking someone, okay, cherished. And strive is try. Striving, to trying to do something, to have something, to great effort. And it is a verb, and along the line, border, bring, river, something, beside. And this is a preposition. Okay, and attend. And attend is a verb. Attending means something, to be present somewhere, to participate in something, okay, to be somewhere, or break, like, you know, breaking. I'm not, you know, this is tearing and this is breaking. If I, you know, break it, split it into two parts, this is called breaking, okay. And collection is set of items, like if you have many things of the same type or of different types at the same, like, you know, of particular stuff, okay, we call it collection. Collection of coins, collection of some items, okay. So this is what we call collection, and it is a noun. Famous is a well-known, famous person, famous personality, famous building, like, you know, well-known, which is known throughout the world. It can be city or few specific community as well. Jana pehchana, mashhoor jise kehte hain. And immediately means at once, ekdam, and it is an adverb, okay. And then zip out, and we talked about phrasal verbs already, so it means zip out means remove, open, bring it in light. And then ranks, different categories, okay, and positions, it is a noun. And records, like, you know, this is the word and this is the meaning, this is the word and this is the meaning, because of having no space I did this.
So records and evidence of past. Like when we talk about records, what we talk about the history, the evidence that we have about something related to past. Knockout is a noun and it means when somebody is unconscious, like you know, behosh kar rahe hain. Technical is a practically like you know, funny tarike se, tekniki tarike se. And draws, like you know, when your time, even no loss, no win. And loss means losing, defeating. So these are difficult meanings, easy meanings of difficult words. Okay, this is what it is. And now we are moving towards words the translation of the paragraph. But before starting the translation of the paragraph, you should pause the video, write the meanings of these difficult words on your books, and then read it yourself. After reading it yourself, you know, you will realize how well can you understand it. And when you check yourself after that, you know, play the video and listen to me, how do I teach you, or how well do you have the same understanding the way I am telling you, or is it different. So both are correct. So Gulshair here. Like you know, we talk about this, most of the students, this is what I have seen, like you know, students of matric, first year, second year, sometimes you know, bachelor as well. They, you know, when they want to talk about, like for example, Ali Hook. Iska matlab hai ke Ali ki copy. Uska matlab ye hota hai, magar wo yahan pe beech mein ye adjust kar dete hain. Ali Book, Ali Kitab. Okay, this is what I have observed, you know, this mistake is being made by many students. So what do we have to do? We have to use this apostrophe S. Humne ye apostrophe S istemal karna hai, tab jaake ye Ali ki kitab hogi, otherwise ye Ali kitab hogi, yani koi khas kisam ki kitab hogi. Ye possession, ye malkiyat nahi dikhayegi. Kya nahi dikhayegi ji? मलकियत नहीं दिखाएगी जब तक आप ये apostrophe S use नहीं करते. Ali's book, father's phone, mother's entrusts. ठीक है, तो ये mother's, father's, brothers. तो ये apostrophe S जो हम लगाते हैं, plural की बात नहीं कर रहा मैं, apostrophe S की बात कर रहा हूँ, Ali's जिसे हम बात करते हैं. ठीक है, तो ये जो बात है, ये हमारे पास किस चीज के लिए इस्तेमाल होती है? पोजेशन शो करने के लिए इस्तेमाल की जाती है, मलकियत जाहिर करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है. और आप देख सकते हैं ये apostrophe S. Gulshair's hair was always falling over his eyes. गुलशेर के बाल अक्सर उसकी आंखों के ऊपर पड़े रहते थे. आपने देखे होंगे वो जो है अजय देवगन की जो है वो दिल जले वाली फिल्म आपने देखी होगी, जिसमें उसके पफ उसकी आंखों के ऊपर गिरे होते हैं. तो ये पठानों वाला ज़्यादा स्टाइल होता है, और उसकी आंखों, उसके बाल उसकी आंखों के ऊपर गिरे होते थे. ठीक है जी, ओवर हिज आईज. वाइल अहमद अली वोर हिज ब्लैक हेयर इन अ नेचुरल एफ्रो स्टाइल. वोर, ऐसे नहीं था कि वो अपने बालों को पहनता था, यानी उसके बाल ऐसे थे. ठीक है, तो और किसके, वाइल अली, अहमद अली वोर हिज ब्लैक हेयर इन अ नेचुरल एफ्रो स्टाइल, जबकि अहमद अली के बाल कुदरती अफ्रीकी स्टाइल के थे. समझ गए बात को. ईच यंगस्टर, इन दोनों नौजवान या दोनों बच्चे, ठीक है, यंगस्टर छोटों को बोलते हैं, वैसे यहाँ पे मन नौजवान हम कहेंगे. ईच यंगस्टर हैड अ ड्रीम, हर छोटे का या हर नौजवान का ख्वाब था ऑफ समडे, कि किसी दिन बिकमिंग अ लाइट वेट बॉक्सिंग चैम्पियन, कि वो किसी दिन लाइट वेट बॉक्सिंग चैम्पियन बनेंगे ऑफ द वर्ल्ड, दुनिया के, यानी वो दुनिया के लाइट वेट चैंपियन बनेंगे बॉक्सिंग के. टू अचीव दिस चेरिश्ड ड्रीम, इस सुहाने ख्वाब के हुसूल के लिए, चेरिश्ड ड्रीम, इस सुहाने ख्वाब के हुसूल के लिए, दे वुड स्ट्राइव हार्ड डे एंड नाइट, वो दिन रात सख्त मेहनत करते. ठीक है, वुड, ठीक है, वुड हमारे पास क्या है यहाँ पे, हम जो यूज करते हैं, ये वुड है, कुड है, ये शुड है, ये क्या है हमारे पास, ये हमारे पास ऑक्सिलरी वर्ब्स हैं. और ऑक्सिलरी वर्ब में जो कैटेगरी होती है, ये मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब्स हैं. और ये किसी चीज़ के होने ना होने, किसी पॉसिबिलिटी, प्रोबेबिलिटी, इम्पॉसिबिलिटी, इस चीज़ों के बाद किसी चीज़ के कितने हद तक होने ना होने के अमकान हैं, इस चीज़ के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं. जैसे दे वुड, यानी वो करेंगे हर सूरत में. ठीक है, दे वुड स्ट्राइव हार्ड,
डे एंड नाइट, ठीक है, कि वो जो है वो सब मेहनत करेंगे दिन रात. अर्ली मॉर्निंग, सुबह सवेरे, सन राइजेज वुड फाइंड देम, यानी सुबह का निकलता हुआ सूरज उनको देखता, रनिंग अलोंग द रिवर लियारी, लियारी दरिया के किनारे किनारे भागते हुए, एंड वुड अटेंड द बॉक्सिंग क्लब, और अटेंड और बॉक्सिंग क्लब जाते डेली, हर रोज, विदाउट एनी ब्रेक, किसी भी छुट्टी के बगैर, बगैर किसी छुट्टी के रोज जाते. दे हैड अ कलेक्शन ऑफ पिक्चर्स ऑफ फेमस बॉक्सर्स, उनके पास मशहूर बॉक्सर्स की क्या थी, उसको उर्दू में जो है ट्रांसलेट करें, मुकेबाज हम नहीं कहते उसको, जो है बॉक्सर को बॉक्सर भी बोलते हैं उर्दू में. तो उनके मशहूर जो है वो बॉक्सर्स के क्या थे, तस्वीर थी, जैसे कि जो लुइस, जो लुइस अब इसको ट्रांसलेट नहीं किया जा सकता, ओके, जो लुइस, एवांडर होलीफील्ड, रॉकी मार्सियानो एंड जो फ्रेजर, और ये अपने वक्त के कमाल किस्म के, कमाल के जो है वो बॉक्सर्स थे. आप इनकी वीडियोस यूट्यूब पे चेक करें, आपको मज़ा आ जाएगा. एंड द बेस्ट ऑफ द बेस्ट, मोहम्मद अली, ठीक है, मोहम्मद अली जो है ही वाज़ अ बेस्ट फाइटर, ही वाज़ अ बेस्ट स्पीकर, ही वाज़ अ बेस्ट मुस्लिम एज वेल, ओके, लाइक यू नो आई हैवंट सीन यू नो अ पर्सन लाइक हिम. कमाल किस्म का आदमी था, रेडी वेड क्या जबान चलती थी बंदे की, ठीक है. मैं आई सजेस्ट यू टू वॉच हिम स्पीकिंग टू यू नो डिफरेंट एंकर्स, एंड माइक टायसन एज वेल, ही इज स्टिल अलाइव, मोहम्मद अली इज डेड, ओके. कट आउट फ्रॉम ओल्ड पेपर्स, और थे उनके हालात खराब थे कराची में, हमूमन जो है वो पहले भी बताया गया था कि वो गरीब इलाके से ताल्लुक रखते थे, तो उनके पास जो तस्वीर थी उन्होंने कहीं से खरीदी नहीं थी, बल्कि जो है पुराने अखबारों से उन्होंने काटी हुई थी. व्हेन यू लव समबडी, ओके, यू वांट टू कीप एवरीथिंग रिलेटेड टू दैट पर्सन दैट यू लव, जिसे आप मोहब्बत करते हैं उससे रिलेटेड कोई भी चीज़ आप रखेंगे, भले वो आपको कहीं से मिले, एंड मैगजीन्स और रसायल से. If asked a question, अगर किस अगर कोई उनसे सवाल पूछता about any given figure, figure का मतलब है ये ऊपर जो शख्सियत है, किसी भी शख्सियत के बारे में कोई सवाल पूछता, they would immediately zip out from their memory banks, अपने जो है एकदम से अपने दिमाग में से इसकी जो है वो निकालते, क्या जवाब, क्या कहते हैं, दे वुड इमीडिएटली, वो एकदम zip out from their memory, अपने दिमाग से निकालते. zip out का मतलब होता है खोलना, बाहर बयान करना, निकालना, बाहर करना. रैंक्स, उनकी पोजीशंस, डिवीजन, उनके जो है वो दर्जे, वेट्स, उनके वजन, रिकॉर्ड्स, उनके जो है वो रिकॉर्ड्स और फाइट्स, उनके जो है वो लड़ाइयाँ जो हुई हुई हैं, ठीक है, नॉकआउट्स, कितना जो है वो उन्होंने जो है अगलों को बेहोश किया है, टेक्निकल नॉकआउट्स और तकनीकी नॉकआउट, एंड ड्रॉज, और कितने मुकाबले बराबर हुए हैं, और लॉसेस, और कितने जो है मुकाबले उन्होंने हारे हैं, वो एकदम से हर चीज के बारे में बताते हैं. ईच हैड अ फाइट, मैनी फाइट, ईच, नो आई थिंक आई हैड टू कंप्लीट दिस मच ऑफ इट. तो यहाँ तक जो है आज का हमारा काम था, और मैंने आपको इसकी मीनिंग भी बताया, मैंने आपको इसकी जो है वो कौन से पार्ट ऑफ स्पीच के साथ ही बिलोंग करता है वो भी बताया, मैंने इसको ट्रांसलेट भी किया. हम ज़रा देखते हैं कि हम इनके कौन से क्वेश्चंस हम कर सकते हैं. देखें अब ज़रा इस क्वेश्चंस को ज़रा देखें, व्हाट इज़ द सिग्निफिकेंस ऑफ द टाइटल ऑफ द चैंपियन. सवाल है कि द चैंपियन टाइटल की अहमियत क्या है. वैसे इसकी अहमियत का अंदाज़ा तो आप तब बेहतर तरीके से लगा सकते हैं जब वैसे हमारे पास एंड पे हम पहुंचेंगे, मगर वैसे ही अगर हम इस टाइटल को देखें, मैंने आपको पहले लेक्चर्स में ये बखूबी बता चुका हूँ, आई हैव टोल्ड यू क्लियरली दैट द टाइटल ऑफ द चैप्टर प्लेज अ वाइटल रोल इन कन्वेइंग द मीनिंग और इन अट्रैक्टिंग और यू नो सीकिंग द अटेंशन ऑफ द रीडर और द लिसनर और लाइक यू नो समवन व्यूअर. तो ये हमारे पास चैंपियन कौन है, इसका मतलब है कि कोई जो है वो बड़ा आदमी चैंपियन जो हकीकी जो है वो जंगजू या हकीकी जो लड़ाका या जो है हकीकत में जो है बड़ा आदमी कौन होता है, अच्छा कौन होता है. तो ये तो मेरा एक परसेप्शन है, आपकी भी ऐसी कुछ परसेप्शंस होंगी. तो हम इस क्वेश्चन को एंड के ऊपर बेहतर तरीके से जो है वो डील करने की कोशिश करेंगे, बट यू हैव टू हैव योर ओन आंसर फॉर दिस. देखिए हम जो डिस्कशन कर रहे हैं, जो टॉपिक पढ़ रहे हैं और जो हमारे पास कंक्लूजन होगा, तो उसकी बेस के ऊपर हमने अपने जो है आंसर्स निकालने हैं. व्हाट वॉज द ड्रीम ऑफ अहमद अली एंड बुशेर. देखें वी डिस्कस दिस क्वेश्चन टुडे कि उनका ख्वाब क्या था, एंड व्हाट डिड दे वांट टू बी,
they wanted to be the, you know, lightweight champ, boxing champion of the world. वो दोनों का ये ख्वाब था, क्या गुशेर और अहमद अली का एक था या मुख्तलिफ था? था तो क्या था, और नहीं था तो क्यों नहीं था? Why was the fight so important for? अब देखें, इस सवाल तक अभी हम नहीं पहुंचे. मैं सवाल में आपको कहानी आपको मैंने नहीं बताई, कहानी मैं आपको बताऊंगा भी नहीं, कहानी बताऊंगा तो कहानी में आगे चलने का मज़ा नहीं रहेगा. ठीक है, तो उम्मीद है आपने ये चीज़ समझी, आपकी ट्रांसलेशन आ गई होगी, तो इसमें टाइम लगेगा समझने में, मगर ये है कि जितना हमने पढ़ा है इसको समझें, इसको इसमें जितनी डिफिकल्ट वर्ड्स हैं अपने अपने जो है वो सेंटेंसेज में इस्तेमाल करें, अपने सेंटेंसेस में इस्तेमाल करें, अपने आंसर जो है हमारे पास इस क्वेश्चंस को आंसर्स करने की कोशिश करें, और किसी भी अपने बड़े को, टीचर को, दोस्त को, भाई को दिखाएं कि आपने सही लिखा है या गलत लिखा है. मिलते हैं अगले लेक्चर में. अल्लाह हाफ़िज़.